आध्या को हो गया है थोड़ा सा जुकाम, तो आध्या पीने वाली है दवाई। देखिए कौन सा दवाई पी रही है, ये है सिनारिस्ट। ठीक है आध्या, रेडी हो आप पीने के लिए? चलो पीते हैं। ओके बोल रहे हो? ओके बोल रहे हो? ओके बोल रहे हो, बोलो ओके। ठीक ना, पिला रहे हैं फिर आपको। आ गया आपका दवाई। आध्या अभी है 3 महीने की, तो हम जस्ट डबल देंगे, यानी कि 3 महीने तो 6 बूंद देंगे उसको। ये है 6 बूंद सिनरिस्ट ड्रॉप्स। चलो आ करो बेटा। यम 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 यम। बहुत टेस्टी है, पियो पियो। ओ थोड़ी सी खांसी आ गई है। ओ बाबा, पूरा पी गई। वाह, दवाई कड़वी है ना? दवाई मीठी नहीं होती, कड़वी होती है ना?